50 डेज इंग्लिश इंप्रूवमेंट चैलेंज डे 4। और आज का हमारा वर्ड है हैड बेटर, जिसका मतलब होता है अच्छा होगा। तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। यू हैड बेटर गो फ्रॉम हियर। उसके लिए अच्छा होगा कि वह फ़ोन न चलाए। शी हैड बेटर नॉट यूज़ द फ़ोन। हमारे लिए अच्छा होगा कि हम जल्दी सो जाएं। वी हैड बेटर स्लीप ऑन टाइम। तो ये बड़ा आसान है। जब भी आपको यूज़ करना हो या जब भी आप बोलें अच्छा होगा तुम्हारे लिए, मेरे लिए, किसी के लिए भी, तो स्टार्टिंग में सब्जेक्ट के साथ में आप यूज़ कर सकते हैं हैड बेटर। So this word will be very effective for you to use in your daily communication, and I will come up with more such kind of slangs for you. तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।